भाई लोगों, हमने आज कटप्पा को देख ही लिया आखिरकार। और जो कि भाई बाहुबली में काम कर रहा है अभी, उस बाहुबली 1 और 2 दोनों में प्रभास के साथ। और ये आप देख भी सकते हैं कि कटप्पा खाता क्या है, कैसे खाता है, और इसकी ताकत और इसका पावर इसने किससे बनाया। ये कोका कोला पी रहा है, उसके साथ रोल खा रहा है। और इससे पहले